नमस्कार भैया, देखो हमारे पास आज एक ब्लूटूथ स्पीकर आया है रिपेयर के लाने। और भैया जो ब्लूटूथ स्पीकर भी है और इमरजेंसी लाइट भी है इमें। तो आप देख सकते हो, देखो इतने भैया कार्ड भी लग जात और ब्लूटूथ है और जो लाइट को सिस्टम है, स्विच है लाइट को, तो इमें देखो सफ़ेद भी जलत जाए। और देख सकत आप दो कलर में जलत है, एक तो पीली जलत है और सफ़ेद में जलत है। तो जो ब्लूटूथ स्पीकर आज रिपेयर करके दिखाएं आज की वीडियो में, तो बने रहो भैया। देख सकत हो आप, हमने जैसे ही चालू करो है तो इनमें कोनो साउंड नहीं आ रही है। आप देख सकत हो चालू कंडीशन में है, जो कोनो ऑडियो नहीं निकाल रहा है जो। तो बने रहो भैया वीडियो में, वीडियो को कंप्लीट देखियो और वीडियो को लाइक करियो, शेयर करियो, सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल पे सेलेक्ट जरूर करियो भैया। हमारा नाम है रामचरण और आप देखा तो आपको अपना यूट्यूब चैनल देहाती रिपेयरिंग। तो हम ही के फटाफट से खोले ले रहे जी चार नट, जितने भी नट हुए में। तो आप बने रहो वीडियो में, हम फटाफट से खोल के और आपको दिखा रहे हैं कि इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। जो जैसे बोलत है जो भैया, जैसे अपन चालू करो तो ब्लूटूथ मोड या कछु भी कह देते हैं कोनो कोनो। तो भैया अलग अलग सिस्टम रहते हैं, जैसे जोन में रिकॉर्ड रहते हैं वैसे ही बोल जाते हैं। तो इनमें भैया आवाज़ नहीं आ रही है। तो भैया सबसे पहले हम ये स्पीकर को देखो, सबसे पहले तो अपन स्पीकर को चेक करते हैं कि स्पीकर ख़राब है या ऑडियो प्लेट नहीं निकाल रही है। जो की प्लेट है वह ऑडियो नहीं निकाल रही है, ऑडियो स्पीकर तक पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही है। तो हम आपको सबसे पहले मल्टीमीटर को बजर रेंज पे सेट करके और एक स्पीकर को साउंड जो इमें डवरत है तो ये स्पीकर को चेक करें सबसे पहले। तो ताकि सब भैया अगर नहीं साउंड बजबे तो स्पीकर ही को चेक करते हैं, तो स्पीकर ही को चेक करवे ज़रूरी रहते हैं अपन को। तो आप देख सकते हो मल्टीमीटर की डिस्प्ले में भैया कुछ नहीं आ रहा है। तो अपनों देखो स्पीकर ही दिक्कत कर रहा है और दिक्कत इतनी है तो भैया स्पीकर ख़राब भी हो सकता है एकदम। और देख सकते हो हम चेक कर भी के लाने ई में मोबाइल को स्पीकर लगा के देखत हैं। तो मोबाइल को स्पीकर अपनों ने देखो, पहली बात तो अपन ऐसे ही खोल के चेक कर लूँ तुरंत फटाफट, लेकिन आपके लाने दिखावे के लाने हम जो ही में देखो मोबाइल को जो स्पीकर है रिंगर स्पीकर, तो रिंगर लगा के देखत हैं। तो ई के लाने हम पकड़ नहीं रहे हैं और सीधा सोल्ड करें दे रहे हैं दो ही पॉइंट पे। और आप बने रहो वीडियो में, देखो जो अगर ई की प्लेट ऑडियो दे रही होगी तो जो भैया बजे मतलब इनमें कछु ऑडियो आए, साउंड आए। और अगर ऑडियो नहीं दे रहा हुई है भैया, जो MP3 प्लेयर है जो ब्लूटूथ स्पीकर, तो इसको चालू करे से देखते हैं भैया। तो भैया देखो अपनो स्पीकर जो बड़ा वाला स्पीकर ई में डरो है जो ख़राब है। और देखो हमने जो मोबाइल को डालू है ई में भैया ऑडियो आई है, इन्हें भैया ब्लूटूथ स्पीकर कई है। तो इसको भैया हम निकालने ले रहे हैं और फिर देखते हैं भैया ई बड़े वाले स्पीकर को जो ई में डलो है वो स्पीकर निकाल के देखते हैं कि जो स्पीकर बन भी लाख है कि नहीं है। तो भैया स्पीकर तो चेंज हम इमें नहीं करके दिखाएं आपको। अगर देखो जो ही बन जाए तो ठीक है, नहीं तो स्पीकर भी चेंज करके दिखा दें आपको कि स्पीकर चेंज कर दूँ। तो हम सबसे पहले तो भैया एक ही कोशिश करें कि जो ही बन जाए। कहा कि भैया जे ज़्यादा जल नहीं सकते हैं, कहा कि इनमें इतनी ऑडियो नहीं निकाल पाओ जे ब्लूटूथ स्पीकर के जे बढ़ जाएँ। हाँ तार मार कोनो क्यों से टूट गया हो गए, देख सकते हो आप कि जो एक पॉइंट को तार इतने से जो देखो क्वाइल से एक वायर आउट है जो टूट गए इतने से। तो हम देखते हैं इसको लगा के और चला के कि में ऑडियो आ रही कि नहीं आ रही और अपनो माइक इतने से ठीक हो जाए।
या फिर भैया कॉइल से निकालनी है हमें तार, या कॉइल जली है, या जो भी कछु है सब आप देखत चलो वीडियो में। वीडियो को लाइक करत चलो, अगर नहीं करो हुए तो भैया लाइक कर दियो। और चैनल पे पहली बार अगर वीडियो देखने को आए हो भैया तो प्लीज़ भैया हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करके और घंटी को ऑल पे सेलेक्ट ज़रूर करियो, काहे कि हमारे जो हम दूसरा वीडियो डालें भैया तो उसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे मिल जाए तो आप वो भी देख सकत हो। तो फटाफट से हम देखो जो टाँको जन टूट गया है, मतलब जो वायर टूट गया है, ई वायर पे भैया जम्फर लगा दे रहे हैं एक छोटा सा। तो इसको थोड़ा सा घिस के हमने और जो थोड़ा सा पेस्ट लगा के ई पे और एक जम्फर लगा दे रहे हैं। जम्फर से अपना सॉल्यूशन हो जाए भैया। देखते हैं जम्फर लगा के होते है कि नहीं चलत है, जो जम्फर के नहीं चलत है तो आप बने रहो वीडियो में। देखो छोटे से जम्फर लगने हैं तो आप बने रहो वीडियो में। देखो जम्फर हम लगा रहे हैं और जम्फर लगा के आपको दिखा रहे हैं चेक करके कि जो स्पीकर सही होते है कि नहीं होते। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखेंगे। तो देख सकत हो भैया अपन कि हमने जम्फर लगा दो है और इको जम्फर सॉल्यूशन होते है कि नहीं होते आप देखत चलो वीडियो। देखो अब ई में भैया हम थोड़ी सी फैबी बॉन्ड या फिर कछु भी चिपकावे को जो भी होता है वो हम लगा दें बाद में। अभी के जो स्पीकर के वायर हैं भैया इन पे देखा थे मल्टीमीटर से चेक करके कि मल्टीमीटर सही दिखा रहा हो कि नहीं दिखा रहा है, कि अब भी ख़राब है जो स्पीकर। तो आप देखा चलो वीडियो। देखो दो ही प्रॉप हम लगा रहे हैं, दो ही पिन। तो आप देख सकते हो, देखो अपना स्पीकर देखो सही हो गया है। और भैया अभी के जो वायर हैं अब ब्लूटूथ स्पीकर की जो प्लेट होते हैं उनमें लगाते हैं और देखते हैं भैया इको के साउंड प्रॉब्लम जो आ रही थी मैं नो साउंड की, इको सॉल्यूशन भाव है कि नहीं भाव है। तो आप बने रहो वीडियो में, देखा चलिए वीडियो। Welcome to Compact Music World. Bluetooth. तो भैया अपना स्पीकर तो देखो बोलो है लेकिन तनक बोलो है। इसे भैया हमें जो लगता है कि जो हमने जम्फर लगाओ है वो जम्फर सही नहीं लगू है। तो हम ही जम्फर को फिर से देखते हैं कि जम्फर बढ़ तो नहीं गो टूट तो नहीं गो। तो भैया जम्फर अपनो अच्छो लगू तो कि नहीं लगू। तो आप देख सकते हो कि हमने जो जम्फर लगाओ तो भैया वो सही नहीं लग पा हुई है। और जम्फर जैसे जैसे ही पर्दा हिली, जैसे ही मैं ऑडियो गई और पर्दा हिली तो वो भैया जो भी टाँको लगू तो वो अच्छो नहीं लगू तो सो वो टूट गओ। तो अब भैया हम घिस के इखों और अच्छे से जम्फर लगा दे रहे हैं और ई पे बाद में भैया हम चिपका भी दें ताकि अपना जो जम्फर है वो हिले नहीं और अच्छे से काम भी करे। अब जो भैया टूटे नहीं, हम अच्छे से जम्फर लगा दे रहे हैं तो अपना जम्फर कितने को ऑडियो तेज कर दो की तो टूटे नहीं। तो हम अच्छे से जम्फर लगाएं भैया ताकि अपना जम्फर दोबारा नहीं टूट पाए। तो देख सकते हो हमने बढ़िया जम्फर लगा दो है भैया। एक बार को जम्फर टूट गया तो अब भैया जो जम्फर नहीं टूटे हम ही पे फैबी बॉन्ड से चिपका दें और अब भैया चालू करके देखते हैं ये। Welcome to Compact Music World. Bluetooth mode. तो इको भैया हम अच्छे से चिपका दें बाद में और इको एक बार और चेक करके देखते हैं। Welcome to Compact Music World. Bluetooth mode. तो भैया नहीं टूटो अपना जम्फर और मिलते हैं दूसरे वीडियो में।
जब तक भैया राम Welcome to राम। Compact Music World. Bluetooth mode.